हेलो यूट्यूब, वेलकम टू अ न्यू वीडियो जहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि आप अपने होंडा ग्राजिया का ये वाला पैनल अगर वो गिरने के बाद डैमेज हो जाता है तो आप कैसे सही कर सकते हो। एंड एक्चुअली में अगर आपकी गाड़ी गिरती है तो आप कैसा डैमेज एक्सपेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, मेरा ये पैनल है, इसमें काफ़ी स्कफ मार्क्स आ गए हैं। देखिए यहाँ से टूट चटक गया है और ये पूरा गड़बड़ हो गया है। स्टिकरिंग ख़राब हो गई है और एक हिसाब से देखा जाए तो पैनल की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। इसका ये वाला हुक ख़राब हो गया था, एक मिनट में आपको शो करता हूँ। ये हुक ख़राब हो गया था, ये पूरा हुक टूट गया था एक तरफ से। तो ये मैंने अभी फेविक्विक और थोड़ी सी मिट्टी लगा के जोड़ा है, जुगाड़ किया है मैंने, जुगाड़। जिससे ये यहाँ पे मैं कस पाऊँगा। अदरवाइज़ जब ये यहाँ पे फिट हो रहा था तो ये बार बार बाहर आ जा रहा था। अभी जब ये लगेगा तो ये बाहर नहीं आएगा एंड परफेक्टली फिट होगा। प्लस मैं एक चीज़ तो रिपोर्ट करना चाहूँगा कि होंडा की जो क्वालिटी है पैनल की बहुत अच्छी है, बहुत फ्लेक्सिबल है एक्चुअली में। एंड जिस हिसाब से तेज़ मेरी गाड़ी गिरी थी, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये इतना कम डैमेज होगा। देखिए स्कफ मार्क्स हैं एंड आई फील थोड़ा सा पॉलिश करूँगा मैं तो ये सही हो जाएगा। और मेरे हिसाब से अगर इसकी जगह पे अगर मेटल बॉडी होती तो उसको मैं रिपेयर नहीं कर सकता था घर पे एटलीस्ट। और अगर मैं चाहूँ तो मैं इसको रिप्लेस करवा सकता हूँ, बट मैं रिप्लेस करवाऊँगा नहीं। बट मैं एक चीज़ तो कहना चाहूँगा कि अगर किसी का ये पैनल टूट जाता है तो इसको अकेले वो रिप्लेस करा सकता है इसी कलर कॉम्बिनेशन के साथ में, जो कि होंडा पे मिल जाएगा। एंड अगर आप बाहर से डेंटिंग वेंटिंग कराते हो तो उसमें 1000 रुपये से कम तो खर्चा नहीं आएगा, मैं बहुत श्योर हूँ उसके लिए। और मेरे हिसाब से 1000 रुपये में ये पूरा पार्ट मिल जाएगा, मैक्स टू मैक्स 1000 रुपये से कम में ही मिल जाएगा अगर मैं बदलाना चाहूँ तो। बट मैं बदलाऊँगा नहीं। इसको खोलने के लिए थोड़ा झंझट है क्योंकि ये बहुत ही अच्छी तरीके से स्क्रूड होता है। ये देखिए 2 स्क्रूज ये लगे हुए हैं और बल्कि 3 स्क्रू से कसा होता है। यहाँ पर जब लगता है तो ये ग्रूव्स इसके अंदर चले जाते हैं, तो इसके अंदर चला जाता है और ये यहाँ से कसा होता है। एक इधर से, एक ये बोल्ट है, एक ये बोल्ट है और एक पीछे की तरफ ये वाला बोल्ट है। इसमें एक चीज़ जिसने भी मेरी गाड़ी इंस्टॉल की होगी, मतलब असेंबल की होगी, उसने एक गड़बड़ किया है। वो है ये कि उसने ये वाला बोल्ट इंस्टॉल करने के टाइम पे यहाँ पर एक वॉशर लगाना चाहिए था, उसने वॉशर नहीं लगाया, जिसकी वजह से मैंने बहुत कोशिश की खोलने की इसे, बट ये खुला नहीं और अल्टीमेटली ये टूट ही गया, जो कि बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। बट अब क्या कर सकते हैं, मेरे को पैनल निकाल के सही करना था, सो आई हैड टू डू समथिंग। मेरा कोशिश तो ये था कि मैं इसको बचा लूँ, बट ये खुल ही नहीं रहा, ये अभी भी नहीं खुल रहा है एंड आई हैव टू थिंक कि मैं कैसे इसको खोलूँगा। मैं आपको ये सब इंस्टॉल करके फिर उसके बाद दिखाता हूँ। आई डोंट हैव एनी वन एल्स टू होल्ड माई कैमरा, सो मेरे को करना पड़ेगा ऐसे ही। मिलता हूँ थोड़ी देर में फाइनल प्रोडक्ट के साथ। फ्रेंड्स, आई एम बैक। मैंने इसको निकाल लिया है यहाँ से एंड वो स्क्रू ये है, देखिए आप, पूरा ख़राब हो चुका था, बहुत ज़्यादा टाइट हो गया था। आई डोंट नो वाई निकल नहीं रहा था। मैंने पीछे से जब इसको घुमाया प्लास से तब कहीं जाके ये निकला है। इट वाज वेरी हार्ड, इसको निकालना बहुत मुश्किल था एंड इसकी वजह से बहुत पंगा हुआ है। आई होप आपके साथ ना हो। सॉरी फॉर माई मेसी फिंगर्स। ये पार्ट निकला है, इसको मैं यहाँ पर चिपकाऊंगा, देखिए ऐसे। अभी फेविक्विक लाना पड़ेगा, फेविक्विक से चिपकाऊंगा, फिर उसके बाद देन आई यूज़ ग्लू गन। ये अच्छे से चिपक जाएगा। उसके बाद मैं इसको फिर से फिक्स करूँगा। मेरे पास एक बोल्ट स्पेयर में रखे हुए हैं ये वाले, तो आई होप कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
अगर इधर पे एक वॉशर लगा होता तो मेरे को इतनी प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ती। बट ओवरऑल क्वालिटी कमेंडेबल है, प्लास्टिक्स की क्वालिटी अच्छी है। सो जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये मैंने जोड़ दिया है इसे। अभी मैं थोड़ी थोड़ी मिट्टी लगा देता हूँ इसमें, और देन उसके बाद उसमें थोड़ा सा फेविक्विक लगा देता हूँ। उससे बहुत ही अच्छा बॉन्ड बनता है, ये काफ़ी मजबूत हो जाता है। आई नो इट डजंट लुक्स प्रिटी, बट वैसे भी ये प्लास्टिक और बोल्ट्स के पीछे हो जाएगा तो ये दिखेगा नहीं। मेन चीज़ ये है आपका, तो ये दिखता है। इट इज़ प्रिटी मच ओके। इसको अभी मैं पॉलिश कर दूँगा तो ये अच्छा लगेगा। सो अभी मैं इसे लगाता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पर भी ऐसे ही किया है, देखिए मैंने इस पे भी नीचे की तरफ पे मैंने लगाया है, और ऊपर की तरफ पे भी मैंने मिट्टी लगाई है इसमें, सो दैट काफ़ी सपोर्ट मिल जाए इसे। ये मेरे पास ये बोल्ट्स हैं, ये सारे कंपनी वाले ही बोल्ट्स हैं। ये मेरे गार्ड लगने के टाइम पे कुछ बोल्ट्स निकले थे, तो मैं सोच रहा हूँ यही वाले बोल्ट्स में से कोई एक बोल्ट यूज़ कर लूँगा। ये वाला बोल्ट लग जाएगा, बिकॉज दिस वन इज़ प्रिटी मच फक्ड। सो चलो इसको इंस्टॉल करते हैं। सो मैंने अभी इसे फिर से लगा लिया है, और बोल्ट वगैरह फिर से लगा दिया है। देखिए अच्छे से फिट हो गया है ये। बट एक चीज़ तो कहूँगा कि पहले जैसी बढ़िया फिनिश के साथ तो नहीं फिट हुआ है, बट पहले से बेटर ही है। अभी यहाँ से बाहर नहीं आता है, ठीक है, एकदम फ्लश बैठा हुआ है इसके साथ में। इसको निकालने के लिए यहाँ पर मैंने 2 स्क्रू, ये वाले, एक ये कसा, फिर एक ये स्क्रू कसा। अब मैं ये मैट को लगा दूंगा। सो दिस इज़ हाउ यू कैन रिपेयर योर साइड पैनल अगर आपका डैमेज हो जाता है गिरने गिरने के बाद। ये देखिए। चलिए थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। थैंक यू।